अरे वाह, ये तो बहुत टेस्टी लग रहा है। अरे मैडम, ये क्या कर रहे हो? अरे चिको सोन, चले गेम खेलते हैं। अगर तू जीत गया तो ये खाना तेरा। अच्छा ऐसी बात, चलो मैं ही जीतूंगा। अरे ये तो बहुत आसान है, इसमें ही होगा। अरे भैया, ये का हुई गवा? अरे चिको, खाना तो यहाँ पर है, चलो फिर से ट्राई करते हैं। अरे हाँ मैडम, फिर से ट्राई करते हैं, अब देखना मैं जीतूंगा। अरे ये तो बहुत आसान है, इसी में होगा। उठाओ जरा इसको। अरे भैया, गायब हो गया। अरे तो मैडम फिर इसमें होगा, इसको उठाओ जरा। अरे इसमें भी नहीं है, गायब हो गया ये तो। और दोस्तों, अभी लाइक एंड सब्सक्राइब कर देना।